Good evening, ladies and gentlemen. I welcome you all here in this webinar session being conducted by TNV Academy. It gives me immense pleasure to introduce our guest speaker for today's webinar, Mr. Sunil Kumar. In this webinar today, Mr. Sunil Kumar will discuss about what are operational prerequisite programs, which are also known as OPRPs, and which is an essential requirement of ISO 22000 standard. Our distinguished speaker, Mr. Sunil Kumar, has done his master's in microbiology. He is also a lead auditor in ISO 9001, FSSC 22000 and ISO 22000 standards respectively. Mr. Sunil Kumar has audited several organizations for ISO 9001, FSSC 22000 and ISO 22000 standards and has helped several others for their implementation as well. He has a vast industrial experience of around 10 plus years in field of food technology, food processing and in auditing of food related industries. He also has been imparting training to a number of organizations, entrepreneurs and individuals on various topics related to ISO terminologies and their certification and implementation. It was just a brief introduction of our guest speaker today. And now, ladies and gentlemen, please join me in welcoming Mr. Sunil Kumar. I may request Mr. Sunil Kumar now to please take over and start the webinar. Thanks, Abhav, and thanks TNV Academy to allow me to represent the webinar on the operational prerequisite program. So today's the topic is OPRP, that is operational prerequisite programs. So today we will discuss about the process about the operational prerequisite program, what are the PRP, OPRPs and their examples. So here we start with the introduction part. An OPRP is a control measure that is used to minimize the risk of food safety hazards. OPR based on risk and hazard assessment are used to target specific food safety hazard. Although essentials, OPRP are not critical to the operation and can be removed without the danger of making the food unsafe. They do not control specific hazard or step in the process. Example, supplier control, cleaning and sanitization, personal hygiene, training. OPRP is a special type of PRPs. They are also control measure aimed at maintaining a safe and hygienic environment. But unlike regular PRPs, they do not control specific hazard and step into the process. So OPRP एक ऐसी ऐसा control measure है जो कि हमारी food safety के अंदर जैसे different type of hazard होते हैं तो उनको control करने के काम आता है. So OPRP actual में है क्या? जैसे हमने we discuss about the PRPs, जैसे हमने PRP के बारे में पढ़ा है कि वो भी रिक्विजिट प्रोग्राम्स होते हैं, बेसिक हाइजीन कंडीशन होती हैं, बेसिक हाइजीन रिक्वायरमेंट होती हैं प्रोसेस के अंदर. तो वो प्लांट के अंदर मेन जो फ्लोर एरिया की होती हैं, पर्सनल हाइजीन की होती हैं, इक्विपमेंट हाइजीन की होती हैं, सो दैट आर द पीआरपीज. और उनके थ्रू कोई भी हजार्ड कंट्रोल किया जाता है, किसी प्रोसेस के थ्रू कोई हजार्ड कंट्रोल किया जाता है तो दैट आर कॉल्ड ओपीआरपी. मीन आपका प्रोसेस के अंदर आप कोई ना कोई आप कंट्रोल कर रहे हो हजार्ड किसी टाइप का through the process steps. So वहाँ पे आप उस चीज़ को आप OPRP बोलते हो. तो OPRP क्या है, ये कोई specific hazard control नहीं करते, जैसे कि like supplier control है, cleaning and sanitization है, personal hygiene है. तो ये तरह के जो control है ये basic PRPs में आते हैं, जो आपका mean receiving के time आता, raw material receiving आता, storage आता है, फिर फ्लोर क्लीनिंग आता है, इक्विपमेंट क्लीनिंग आता है, मशीनरी की क्लीनिंग आती है. तो ये जो नॉर्मल पार्ट है दैट आर द पीआरपीस. जो ओपीआरपी है ये स्पेशल टाइप की पीआरपीस होती हैं, जो कि आपका कोई भी हजार्ड है वो थ्रू द प्रोसेस आपका हजार्ड कंट्रोल करती है. सो दैट्स व्हाई दे कॉल्ड दे डू कंट्रोल स्पेसिफिक हजार्ड एंड स्टेप्स इनटू द प्रोसेस. प्रोसेस के अंदर जो आपका कोई भी हजार्ड है उसको कंट्रोल करते हैं. So operational prerequisite program are put in place for significant hazard that are not controlled in the HACCP plan at critical control point. So operational prerequisite program ऐसे हैं कि जो कि जैसे कुछ एक hazard होते हैं जो CCP mean जो critical control point के ऊपर control नहीं होते, mean वहाँ पे एक particular type का या specific hazard control किया जाता है. तो उसी तरह ये जो आपका OPRP है ये क्या है कि HACCP के थ्रू लाइक कंट्रोल नहीं होता, जैसे CCP के थ्रू कंट्रोल नहीं होता, ड्रिवन होता है HACCP के थ्रू, बट जो कंट्रोल है वो CCP के थ्रू कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि CCP पे आपका एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक हजार्ड कंट्रोल होता है. तो OPRP क्या है कि प्रोसेस के अंदर आपके कोई और भी जैसे हजार्ड कंट्रोल आपने करना है, फिजिकल करना है या बायोलॉजिकल करना है, केमिकल करना है,
हो सकता है प्रोसेस के अंदर उसका 2 टाइम कंट्रोल हो, 3 टाइम कंट्रोल हो, तो वहाँ पे आप उस चीज़ को OPRP डिफाइन कर सकते हैं। व्हेन सेलेक्टिंग एस्टेब्लिश PRP और OPRP, द फूड सेफ्टी टीम विल नीड टू री कंसीडर एंड यूटिलाइज अप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन सच एज सैटुरिटी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, कस्टमर रिक्वायरमेंट, रिकोगनाइज गाइडलाइंस, कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन, प्रिंसिपल एंड कोडेक्स ऑफ कोर्स ऑफ प्रिंसिपल, नेशनल इंटरनेशनल सेक्टर स्टैंडर्ड। प्रीरिक्विजिट प्रोग्राम विल नीड टू बी अप्रोप्रिएट इंप्लीमेंट अक्रॉस द एंटायर प्रोडक्शन सिस्टम एंड बी अप्रूव्ड बाई द फूड सेफ्टी टीम। तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो फूड सेफ्टी टीम होती है, जो पूरा फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को एस्टेब्लिश करती है, इम्प्लीमेंट करती है, सो उस टीम को ये जो OPRP जो PRP होते हैं, दे हैव टू कंसीडर दैट इन टू देयर हैसअ प्लान। तो उनके हैसअ प्लान के अंदर उनको डिफाइन करना पड़ता है कि हमारी OPRPs, हमारी OPRP और हमारे PRPs क्या क्या हैं, और हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ता है कि उनका कोई ऐसा रेगुलेटरी या उनका कोई भी स्टेट्यूटरी रिक्वायरमेंट के गेडिंग अकॉर्डिंग कुछ ऐसा इफेक्ट तो नहीं पड़ रहा। ऐसा तो नहीं कि हम रेगुलेटरी या स्टेट्यूटरी कंप्लायंस नहीं कर रहे, अपनी अकॉर्डिंगली OPRP बना रहे हैं और इसमें कोई रेगुलेटरी स्टेट्यूटरी कंप्लायंस नहीं है। सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ दैट ऑल्सो। और सेकेंड, हमें कस्टमर रिक्वायरमेंट भी देखनी पड़ती है कि कस्टमर वो जो हम हजार्ड कंट्रोल कर रहे हैं, दैट इज़ कस्टमर रिक्वायर्ड और कस्टमर स्पेसिफिक और नॉट। और बाकी हमें कोडेक्स के थ्रू भी देखना करता है, जैसे हम ऐसा प्लान इम्प्लीमेंट करते हैं, सो वी हैव टू चेक इट आउट कि वो अकॉर्डिंग टू कोडेक्स डिफाइन किया गया है, जो कोडेक्स एलिमेंट एरियाज की मैट्रिक्स बोलती है, रिस्क एनालिसिस बोलता है, उसके अकॉर्डिंग हमने हजार आइडेंटिफाइड किया है, उसके अकॉर्डिंग हमने उसको OPRP डिफाइन किया है, सो दैट शुड बी अप्रोप्रिएट एंड इम्प्लीमेंटेड अक्रॉस द एंटायर प्रोडक्शन सिस्टम। और ये पूरा जो सिस्टम OPRP PRP फूड सेफ्टी टीम के थ्रू अप्रूव्ड होता है, बिकॉज दे आर द कम्पिटेंट अथॉरिटी और दे कैन कम्पिटेंट पर्सन हु चूज टू आइडेंटिफाई द OPRP एंड PRPs एंड CCP। एन ऑपरेशनल प्रीरिक्विजिट प्रोग्राम इज डिफाइंड इन द ISO 22000 एज ए प्रीरिक्विजिट आइडेंटिफाइड बाई द हजार एनालिसिस एज एसेंशियल इन ऑर्डर टू कंट्रोल द लाइकलीहुड ऑफ इंट्रोड्यूसिंग फूड सेफ्टी हजार्ड और टू द कंटेमिनेशन और प्रोलीफ्रेशन ऑफ फूड सेफ्टी हजार्ड इन टू द प्रोडक्ट और इन टू द प्रोसेस एनवायरमेंट। सो जैसे आपका PRPs हैं, CCPs हैं, वैसे ही OPRP भी है, थ्रू द जो ISO 22000 ड्रिवन होता है, थ्रू द हजार एनालिसिस आइडेंटिफिकेशन वी डू दैट द OPRP एंड PRP आइडेंटिफिकेशन। सो OPRP को आइडेंटिफाई करने के लिए हम ISO 22000 में हैसअ प्लान के अंदर उसको आइडेंटिफाई करते हैं, पर्टिकुलर हजार्ड को। हजार्ड को आइडेंटिफाइड करने के बाद उसका हम कंट्रोल मीयर देखते हैं कि क्या है उसका कंट्रोल मीयर है। तो उससे पहले हम उसका जो रिस्क असेसमेंट करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि उसका लाइकलीहुड कितना, उसका अक्रेंस कितना है, उसके अकॉर्डिंगली हम उसको नंबरिंग के अकॉर्डिंग उसको हम डिक्लेयर करते हैं कि दैट इज आवर CCP और दैट इज आवर OPRP और दैट इज आवर PRPs। एंड हाउ टू आइडेंटिफाई द ऑपरेशनल प्रीरिक्विजिट प्रोग्राम, होता क्या है कि हम प्लांट के अंदर हमारे डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोसेस होते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ स्टेप्स होते हैं, तो हमें बहुत टफ लगता है कि या हमें टफ रहता है कि कौन सा हमें किस स्टेप को हम लाइक PRP देंगे, किसको हम OPRP करेंगे, किसको CCP डिफाइन करेंगे। तो कुछ एक स्टेप है विच आर हेल्प टू आइडेंटिफाई द ऑपरेशनल प्री रिक्विजिट प्रोग्राम। तो यूज आवर यूनिक हैसअप कैलकुलेटर ISO 22000 टू हेल्प आइडेंटिफाई योर ऑपरेशनल प्री रिक्विजिट प्रोग्राम एंड यूज द सिंपल स्टेप टू असेसिंग हजार्ड सिग्निफिकेंस जनरेटिंग द रेटिंग ऑफ 1 to 9। यू कैन यूज ऑल्सो योर रेटिंग टू लाइक 1 to 9, 1 to 5, 1 to 10, 1 to 15। सो दैट इज डिपेंड अपॉन योर रिस्क कैलकुलेशन, हाउ यू डूइंग दैट, आपके ऊपर आप किस रेटिंग के ऊपर उसको ले रहे हो या कौन सी नंबरिंग यूज कर रहे हो। द कैलकुलेटर ऑटोमेटिकली हाईलाइट द सिग्निफिकेंट हजार्ड विच रिक्वायर क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट असेसमेंट। सिग्निफिकेंट हजार्ड दैट आर नॉट इंक्लूडेड इन हैसअप प्लान शुड बी कंट्रोल बाई ऑपरेशनल प्रीरिक्विजिट प्रोग्राम। रेफर टू द हैसअप ट्रेनिंग गाइड लाइक ISO 22000 मॉड्यूल 2014, देन ISO 22000 हैसअप कैलकुलेटर इंस्ट्रक्शन एंड द हैसअप कैलकुलेटर टू असिस्ट इन योर असेसमेंट। सो दैट आर द रेफरेंस विच आर हेल्प इट आउट टू आइडेंटिफाई दी OPRP एंड विच हेल्प इट आउट टू द रिस्क असेसमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर हजार्ड। सो सिंपल, जैसे हम रेटिंग 1 से 9 दे सकते हैं, तो वही जैसे हमने CCP डिफाइन करा है, तो वैसे ही जो कुछ एक हजार्ड होते हैं जो कि आपके हैसअप प्लान के अंदर एज ए CCP नहीं आते हैं, तो उनको आप क्या करते हैं, OPRP डिफाइन करते हैं, क्योंकि हैसअप के थ्रू सिर्फ आप कर सकते हो अपनी CCP डिफाइन, बट जो OPRP है PRP, यू डू हैव टू मेक द सिग्निफिकेंट हजार्ड इनटू दैट, बिकॉज वो सिग्निफिकेंट होते हैं और
थ्रू द ऑपरेशनल ही वो कंट्रोल होते हैं, आई मीन ऑपरेशनल ही आइडेंटिफाइड होते हैं और उनका कंट्रोल मेयर चूज होता है. एंड वी विल नाउ गो थ्रू द स्टेप टू आइडेंटिफाई द ऑपरेशनल प्रीरिक्विजिट प्रोग्राम लाइक सेम रेफर टू द हैसअप ट्रेनिंग गाइड ISO 22000 एंड ऑल्सो द हाइएस्ट ISO 22000 कैलकुलेटर. इन द हैसअप प्लान देर इज वन स्टेप हजार्ड असेसमेंट. The 7.4.3 clause tells about the hazard assessment. A hazard assessment should be conducted to determine for each food safety hazard identified whether its elimination or reduction to acceptable level is essential to the production of safe food and whether its control is needed to enable the defined acceptable level to be met. So, hazard assessment के थ्रू हम different type of hazard identified करते हैं जैसे physical, biological, chemical, allergen. So एक होता है इनका एलिमिनेशन, एक होता है इनका रिडक्शन टू एक्सेप्टेबल लेवल. एक तो हमने बिल्कुल हजार्ड को खत्म कर दिया, एक हमने हजार्ड को खत्म तो किया बट कुछ एक तो पार्ट वो प्रोसेस या इक्विपमेंट के थ्रू आएगा थ्रू देयर एक्सेप्टेबल लिमिट्स. ऐसा नहीं उसको जैसे हम हमने बोल दिया कि फॉर एग्जाम्पल हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो हम हीटिंग करते हैं, हमारा CCP हीटिंग है तो उसमें हमने बोला कि इस हीटिंग के साथ हमारा अगर काउंट की लिमिट 10,000 तो हीटिंग के साथ 5,000 किलो हो जाता है तो दैट इज ओवर एक्सेप्टेबल लिमिट ऑफ 10,000 CFU दैट इज कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट. सो दैट इज एग्जाम्पल ए भी एक उसकी तरह कि कैसे आप उसको अपनी लिमिट डिफाइन करते हो एक्सेप्टेबल लिमिट. तो कुछ एक हजार होते हैं जो कुछ कंट्रोल मीयर ऐसे होते हैं जो कि बिल्कुल हजार को एलिमिनेट कर देते हैं. कुछ एक क्या होते हैं जैसे CCP है, CCP दे मोस्टली क्या होता है कि वो एक्सेप्टेबल लिमिट लेवल तक उसको रिड्यूस कर देती है. सो हियर इज अ हैसअप डिसीजन ट्री दैट इज कम्स टू डिसाइड हजार्ड कंट्रोल इज क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट एंड द हैसअप प्लान वी यूज अ डिसीजन ट्री टू हेल्प इट आउट वेदर इट्स ए PRP वेदर इट्स ए CCP और OPRP. सो हियर इज द क्वेश्चन नंबर वन और द कंट्रोल मीयर इन प्लेस फॉर द हजार्ड. इफ इट येस देन यू गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. डज द स्टेप एलिमिनेट और रिड्यूस द हजार्ड टू एक्सेप्टेबल लेवल. इफ इट से येस देन इट यू कैन डिक्लेयर इट आउट CCP. Then if said you no, then you can further go forth through the three next question that could deprecate that contamination occurrence at unacceptable level or increase to unacceptable level. If said yes, then you can further come to down to the next question. Will a subsequent step eliminate the reduce the hazard to acceptable level? सो कोई भी आप कंट्रोल कोई भी आपका कंट्रोल मेयर है जैसे आपने कोई भी XYZ उसके ऊपर कंट्रोल लेयर लगाया है कोई भी हजार्ड को कंट्रोल करने के लिए तो सबसे पहले आप उसको में देखोगे कि वो हजार्ड जो है दैट इज प्लेस्ड एट एक्यूरेट टू एलिमिनेट द हजार्ड. तो आपने जैसे कोई हजार्ड आपने कंट्रोल मेयर लगाया है आपने बोला ठीक है हमने कंट्रोल मेयर लगाया है हजार्ड कंट्रोल करने के लिए. देन नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये जो आपने स्टेप लगाया है ये जो आपने कंट्रोल लगाया है ये एक्सेप्टेबल लेवल तक कंट्रोल कर रहा है. इफ सेड यस देन आपको एक इसको CCP डिफाइन कर सकते हो कि इसके बाद आपका कोई कंट्रोल नहीं होगा ये लास्ट कंट्रोल होगा. सो लास्ट कंट्रोल हो जाए CCP. उसके बाद आपने देखा कि नहीं ये तो एक्सेप्टेबल लेवल तक नहीं कर रहा है इसके बाद भी आगे हमें एक कंट्रोल लगाना पड़ेगा या यहाँ पे जो कंटेमिनेशन है वो एक्सेप्टेबल लेवल तक या उससे ज़्यादा भी हो सकती है. देन आप क्या करोगे नेक्स्ट एक कंट्रोल लेयर लगाओगे जिसमें क्या है कि जहाँ पे वो एक्सेप्टेबल लेवल तक उसको हजार्ड को सब्सिक्वेंट जो हजार्ड है या स्टेप है वो उसको हजार्ड को एलिमिनेट कर रहा है. सो कंट्रोल में विल नॉट सब्जेक्ट टू द नेक्स्ट स्टेज एंड डिटरमाइनिंग इफ देयर क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट इफ द फूड सेफ्टी टीम डिसाइड बेस्ड ऑन असेसमेंट एज पर द क्लॉज 7.4.4 एंड दैट इज नॉट नेसेसरी फॉर फिजिबल दिस कंट्रोल मेयर विल पार्ट ऑफ ऑपरेशनल प्रीडिक्टर प्रोग्राम प्लान. तो वही जैसे हमने लास्ट डिस्कस करा है कि किसी भी आपका जो कंट्रोल मेयर है दैट इज नॉट सब्जेक्टेड टू द नेक्स्ट स्टेज मीन आपका वो लास्ट स्टेप है वहाँ पे अगर नेक्स्ट कंट्रोल नहीं है तो उसको आप अपना CCP डिफाइन कर सकते हो कि हाँ एक आपका कंट्रोल मेयर से पहले आपके दो तीन कंट्रोल मेयर आ गए हैं मीन आपका फॉर एग्जाम्पल आप 100 डिग्री पे हीटिंग कर रहे हो उससे पहले आप 60 डिग्री पे भी हीटिंग करते हो फिर 80 पे भी हीटिंग करते हो तो आपके वो दो स्टेप जो पहले आ चुके हैं उसको आप उसमें से एक को आप OPRP डिफाइन कर सकते हो एज पर योर रिस्क प्रोसेस स्टेप और एज पर योर प्रोडक्ट रिस्क. तो उसमें से आप एक स्टेप को आप अपना कोई भी OPRP डिफाइन कर सकते हो बट उसके बाद अगर आपका कोई कंट्रोल नहीं है फॉर एग्जाम्पल आपका 60 पे हीटिंग है 80 पे हीटिंग है 100 पे हीटिंग है
तो जो 100 है वो आप उसको आप सीसीबी डिफाइन कर सकते हो कि मेरा ये लास्ट स्टेप है, इसके बाद मेरा कोई स्टेप नहीं है जो हीटिंग करता है प्रोडक्ट को जिसमें माइक्रोगेनिज्म किल होते हैं। सो दैट इज़ योर सीसीपी, वो आपका लास्ट कंट्रोल है। जैसे आपका 60 आ गया, 80 आ गया, आपने बोला मैंने 60 पे हीटिंग करा, 60 पे मेरे ये वाला किल हो जाता है, ये वाला माइक्रोगेनिज्म किल हो जाता है, फिर वो 60 है उसको आप अपना ओपीआरपी डिफाइन कर सकते हो और वो ऑपरेशनल है, मतलब ऑपरेशनल प्रोसेस के अंदर आ रहा है वो आपका। उसमें रॉ मटेरियल डल गया उसमें और उसको प्रोसेस कर दिया, मिक्सिंग कर दिया, फिर हीटिंग हो गया, तो वो हीटिंग आपका एक ओपीआरपी है, दैट इज ऑपरेशनल प्री रिक्विजिट प्रोग्राम। और आपका ये ओपीआरपी डिफाइन इसलिए होगा क्योंकि इस स्टेप के अंदर आपके इतने नंबर ऑफ माइक्रोग्रेनिज्म किल हो रहे हैं। तो 60, 80, 100 तो तीन है, आप 60 को दे सकते हो, 80 को भी दे सकते हो, और आपका 100 को आप ओपीआरपी नहीं दे सकते क्योंकि 100 वाला जो स्टेप है वो आपका लास्ट है। तो वो लास्ट स्टेप जो होगा वो आपका दैट इज अवर सीसीबी। तो जो लास्ट स्टेप को आप सीसीबी दोगे, जो 60 और 80 है उसमें से एक को आप अपना ओपीआरपी दे सकते हो। तो अक्रॉस द सेवेरिटी ऑफ कॉन्सिक्वेंस इन केस ऑफ फेलियर और फंक्शनिंग ये डिफरेंट टाइप ऑफ द पर्टिकुलर स्टेप्स आर देयर, जहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ हजार्ड है, डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रोल है, डिफरेंट टाइप ऑफ मॉनिटरिंग्स है। तो जिसके अकॉर्डिंग आप अपना हजार्ड जो है उसको ओपीआरपी पीआरपी डिफाइन कर सकते हो। सो नाउ यू विल बी हैज सस एज द कंट्रोल में ये एज पर आईएसओ 22000 क्लॉज 7.4.4 दैट इज हजार्ड असेसमेंट, देन बेस्ड ऑन द असेसमेंट ऑफ कंट्रोल में ये देर आर थ्री रिजल्ट्स दैट प्रोसीड टू डिसीजन ट्री रिव्यू कंट्रोल मेयर एंड इफ टू यूज डिसीजन ट्री स्टॉप दिस इज नॉट अ सी सी पी इम्प्लीमेंट टू ओ पी आर पी एस ए कंसिडर ऑल्टरनेट कंट्रोल मेयर। सो जैसे हमने डिसीजन ट्री में देखा कि हमारा वो ये आपका कंट्रोल मेयर है, आपने इंस्टॉल किया येस, फिर उसके आपने बोला कि इसके बाद मेरे को कंट्रोल नहीं है तो ये मेरा लास्ट कंट्रोल है, देन आप उसको सी सी पी देते हो, फिर आपने बोला कि नहीं ये मेरा लास्ट कंट्रोल नहीं है, आगे भी मेरा एक कंट्रोल है, तो उसको आप वो मेरा कंट्रोल है वो इतने लेवल तक हजार्ड को लिमिनेट कर रहा है, देन मेरा नेक्स्ट लास्ट हीटिंग 100 है वो मेरा प्रॉपर इसको हजार्ड कंट्रोल कर रहा है। तो इस तरह से डिसीजन ट्री के अकॉर्डिंग आप अपना सी सी पी और ओ पी आर पी डिफाइन करते हो। जैसे हमने अभी 60, 80 और 100 की हीटिंग बोली है, जैसे आप किसी प्रोसेस में 60 और 100 हो सकती है, तो 100 तो आपकी सी सी पी है और 60 जो आप उसकी वो ओ पी आर पी डिफाइन कर सकते हैं। बिकॉज ऐसा नहीं कि आप 60 पे आ गए ये मेरी सी सी पी, क्योंकि उसके बाद आपका 100 वाला पॉइंट भी है, तो उस 100 को आप सी सी पी दे दोगे, जो आपका 60 है उसको आप ओ पी आर पी कंसिडर कर सकते हो बिकॉज आपका ये ऑल्टरनेट कंट्रोल में ईयर है। ऐसा नहीं कि 60 के ऊपर आपका सारा किल हो रहा, आप 100 पे सारे किल कर रहे हो, सो दैट्स वाई योर 60 डिग्री टेम्परेचर इज योर ओ पी आर पी एंड 100 डिग्री इज योर सी सी पी। और द कंट्रोल में इन प्लेस फॉर द हजार्ड देन एंटर येस और नो इन द अप्रोप्रिएट बॉक्स, जैसे हमने लास्ट रिसेंट देखा है, हमने लास्ट स्लाइड में पढ़ा था कि अगर कंट्रोल में ईयर मीन आपके इंस्टॉल्ड है यस, देन आपने बोला कि हाँ मेरे कंट्रोल मीयर एग्जिस्टिंग मतलब प्रोसेस के अंदर है और ये कंट्रोल मीयर है जो एक्सेप्टेबल लेवल तक उसको रिड्यूस कर रहे हैं, आपने बोला यस ये मेरे एक्सेप्टेबल लेवल तक कर रहा है, कोई मेरा इसके बाद कंट्रोल नहीं हुई है, तो देन आपका ये सी सी पी डिफाइन हो जाता है। द फूड सेफ्टी टीम ने डिसाइडेड इस कंट्रोल में यार टू बी पार्ट ऑफ ऑपरेशनल पीरियड प्रोग्राम और द हैसअप प्लान। सो अभी क्या है कि आजकल हैसअप प्लान में पहले क्या होता था सीसीपी डिफाइन होता था, बट अभी क्या है कि सीसीपी के थ्रू हैसअप के थ्रू ही आपकी कंट्रोल पॉइंट लाइक ओपीआरपी एंड पीआरपी भी डिफाइन हो रहे हैं। सो क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट डिफाइन आइडेंटिफाइड एंड आर इंक्लूडेड इन द हैसअप प्लान सिग्नल हजार दैट आर नॉट सीसीपी शुड बी कंट्रोल्ड बाय ओपीआरपी एज वी डिस्कस, कि जो भी आपके सिग्नल हजार हैं जो कि पर्टिकुलर जो एक्सेप्टेबल लेवल तक नहीं होते हैं तो उनको आप ऐसे ओ पी आर पी भी डिफाइन कर सकते हैं। सो अदर हजार आइडेंटिफाइड द प्रीलिमिनरी हजार लिस्ट शुड बी कंट्रोल माई पी आर पी, जैसे कुछ एक हजार है लाइक फिजिकल हो सकते हैं हजार, जैसे आपका कोई भी आर एम रिसीविंग है, आपका कोई क्लीनिंग है, आपका पर्सनल हाइजीन है, पेस्ट कंट्रोल है, तो ये आपकी बेसिक पी आर पी के थ्रू कंट्रोल हो जाता है। जो प्रोसेस के अंदर कोई भी ऐसा है जिसमें मान लो आपने रॉ मटेरियल डाल दिया और उसका आगे मशीनरी के अंदर जाके कुछ ना कुछ उसका होगा प्रोसेस होगा, तो उसमें ही आप सिर्फ ओ पी आर पी दे सकते हो। जो इसमें ऐसा नहीं है कि आपकी नॉर्मल फ्लोर क्लीनिंग है या नॉर्मल आपका रॉ मटेरियल रिसीविंग है, उसका स्टोरेज है, उसका फिर आपकी टॉयलेट की क्लीनिंग है, फिर पर्सनल हाइजीन है, इक्विपमेंट की क्लीनिंग है, तो उसको आप क्या कर सकते हो, उसको आप पी आर पी ही डिफाइन करोगे, उसको आप ओ पी आर पी नहीं दे सकते। क्योंकि उसमें ऐसा नहीं कि आपका रॉ मटेरियल आपको कुछ ऐसा स्टॉक पड़ा जो प्रोसेस हो रहा है, जो प्रोसेस होकर लास्ट फिनिश गुड बन रहा है,
तो फिनिश गुड बनने से पहले, रॉ मटेरियल एडिंग के बाद और फिनिश गुड से बनने से पहले, जो भी आपका प्रोसेसिंग नोड होता है उसके अंदर आप जो कंट्रोल मेजर लगाते हो, दैट आर द ओपीआरपीज। सो जैसे इसमें दिखाया है सब वैलिडेशन में, लाइक सीसीपी का दिखाया और ओपीआरपी का दिखाया है। सो इसमें जैसे पास्टराइजेशन लिखा है, इसमें क्या है कि सर्वाइवल ऑफ पैथोजन बिकॉज इट्स किल द पैथोजन। सो मिनिमम पैस्टराइजेशन टेम्परेचर ऑफ 87 डिग्रीज इज अप्लाइड। तो पैस्टराइजेशन का टेम्परेचर क्या है आपका 87 डिग्रीज, और इसका रेफरेंस क्या है कोडेक्स गाइडेंस जो है सब प्लान। देन देर इज अ कमेंड विच इंक्लूड द मिनिमम रिक्वायरमेंट ऑफ द पैस्टराइजेशन ऑफ मिल्क आर 71.7 फॉर 15 सेकेंड, द प्लांट होल्ड प्रोडक्ट फॉर 300 सेकेंड। सो मिनिमम टेम्परेचर आपका 77.7 है, देन यू आर डूइंग इट एट 87, सो दैट इज मीन यू आर किलिंग ऑल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सो ये आपका क्या है कि आपका लास्ट इसमें स्टेप है, आपका ये कंट्रोल मेयर लास्ट कंट्रोल मेयर है जिसके थ्रू आप अपना पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंट्रोल कर रहे हो। और सेकंड सेम कैटेगरी ऐसी ही है जैसे आपकी पैस्टराइजेशन, सेकंड कैटेगरी ओपीआरपी की जैसे स्टोरेज जगह टैंक है। सो उसमें क्या है कि आप सेफ्टी ग्लास चेकिंग द सेफ्टी ग्लास कंटेमिनेशन फ्रॉम, जो हजार्ड है वो कंटेमिनेशन फ्रॉम द ग्लास पर लिखा हुआ है। सो इसमें क्या है कि प्रीरिक्विजिट कंट्रोल है फिश एफिशिएंट रिड्यूस द लाइक्लीहुड ऑफ कंटेमिनेशन सिग्निफिकेंट ऑफ द हजार रिड्यूस बाय प्रोडक्ट। सो पीआरपी वेरिफिकेशन इसमें स्टार्टअप चेक ड्यूरिंग दी शोस टू यगर्ट एंड पास्टराइजेशन लॉग। सो पास्टराइजेशन लॉग से पहले जो भी आपका स्टोरेज है यगर्ट का, उसकी पास्टराइजेशन जब होगी 87 पे, और उसकी स्टोरेज का जो इसका स्टोरेज है इसमें सेम एज इट इज वो क्या है उसको ओपीआरपी डिफाइन किया हुआ है, क्योंकि यगर्ट का जो किलिंग है जो सीसीपी है वो इसका माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंट्रोल है, आई मीन माइक्रोजन किलिंग का, पैथोजन किलिंग का, वो आपका स्टोरेज जो यगर्ट है उसके थ्रू कंट्रोल नहीं हो सकता। सो दैट्स व्हाई दे आर डूइंग द हीटिंग ऑफ दैट। सो हीटिंग इज डिफाइंड एज योर सीसीपी एंड योर स्टोरेज यगर्ट इज डिफाइंड एज ओपीआरपी। सो जैसे पहला क्वेश्चन हमने कह रहा था कि पर्टिकुलर एप्रोप्रिएट हजार्ड आपका जो स्टेप इन्वॉल्व है आपके हजार्ड को कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल मेयर, आपने बोला यस है, देन डज द स्टेप लिमिटेड टू रिड्यूस द हजार्ड टू एक्सेप्टेबल लेवल, इफ यू सेड यस इज एंटर टू द बॉक्स विच टर्न यार्ड मीन इट्स अ सीसीपी, इफ यू स्टॉप एट द पॉइंट इट्स अ क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट। मीन वही जब आपने बोल दिया मेरा जो पर्टिकुलर स्टेप है ये हजार्ड को कंट्रोल कर रहा है, मीन दैट इज योर सीसीपी, अपने एक्सेप्टेबल इसके एक्सेप्टेबल लेवल तक हजार्ड कंट्रोल कर रहा है। जैसे माइक्रोऑर्गेनिज्म हमने बोला कि अगर मेरा 60 डिग्री वाला मान लो मेरे नंबर ऑफ माइक्रोऑर्गेनिज्म जितने मेरे को चाहिए वो किल कर रहा है, तो मतलब वो उसके बाद मेरे को हीटिंग नहीं चाहिए, तो मेरा वो लास्ट स्टेप है, तो वहाँ उसको मैं अपनी सीसीपी डिफाइन कर सकता हूँ। सो लेट्स लुक एग्जाम्पल वेरी कंट्रोल में इस कैटेगरी नॉट एज क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट बट एज ए ऑपरेशनल प्री रिक्विजिट प्रोग्राम। सो जैसे हमने स्टोरेज अगर टैंक में देखा तो सेम एज ए हमने जैसे मिल्क को, जैसे हमने पैस्टराइजेशन को बोला कि 87 पे करते हैं टू कंट्रोल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड पैथोजन, तो वो आपका हो गया ओ सी सी पी। सो सेकेंड जो हमारा जो है यगर्ट की स्टोरेज का स्टोरेज टैंक, वहाँ पे क्या होता है कि कंट्रोल ऑफ द लिटिल मटेरियल्स, जो भी आपका मटेरियल है वहाँ पे उसको कैसी कंटेमिनेशन ना हो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की या पैथोजन की, तो उसको आप क्या करते हो उसकी मॉनिटरिंग को, उसकी स्टोरेज टैंक की मॉनिटरिंग को आप अपनी क्या है ओपीआरपी डिफाइन कर देते हो। सो सीआईपी डिलीट बिफोर इज इम्प्लीमेंटेड प्रीक्विजिट प्रोग्राम, जैसे हमने अभी रिसेंटली पढ़ा कि जो भी आपकी क्लीनिंग है, जो भी आपका स्टोरेज है लाइक रॉ मटेरियल स्टोरेज है आपकी, और कोई भी ऐसी क्लीनिंग है उसको आप क्या है पीआरपी डिफाइन करोगे। सो दैट इज योर पीआरपी। तो दिस इज द पास्टराइजेशन, फर्स्ट इज द पास्टराइजेशन जिसमें हेयर बिबली डिस्कस बर्ड हजार एनालिसिस एंड क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट कैलकुलेटर। सो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे क्या थी पर्टिकुलर आपका स्टेप इन्वॉल्व है कंट्रोल करने के लिए, इफ यू सेड यस, जैसे पास्टराइजेशन के केस में बोला आपने कि ठीक है मेरा पर्टिकुलर स्टेप इन है मेरे पास, देन सेकंड क्वेश्चन था कि पर्टिकुलर हजार्ड कंट्रोल कर रहा है, इफ यू सेड कि नहीं ये मेरे पर्टिकुलर हजार्ड को कंट्रोल तो मतलब एक्सेप्टेबल लेवल तक तो कर रहा है, मेरे को 87 पे हीटिंग करनी तो वो कर रहा है, तो मैं दैट इज योर मेन लास्ट स्टेप, मैं इसके बाद मेरे को कंट्रोल की जरूरत नहीं है, तो उसको आप अपना सीसीबी डिफाइन कर सकते हो। देन स्टोरेज अगर टैंक है ना, आपने बोला कि ठीक है मेरे पास पर्टिकुलर हजार स्टेप है, आपने बोला यस है, देन ये मतलब आपके पर्टिकुलर एक्सेप्टेबल लेवल को रिड्यूस कर रहा है हजार को, देन यू सेड नो,
और देन आगे बोला कि कोई ऐसा स्टेप है जिसमें इसमें पर्टिकुलर हजार्ड कंट्रोल हो सकता है, देन आपने बोला यस। तो वही कि जैसे आप उसको आप रिस्क असेसमेंट इसकी करते जाओगे, आइडेंटिफाई करते जाओगे थ्रू द डिसीजन ट्री, बिकॉज आप किसी भी हजार्ड को उसके रिस्क लेवल आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे थ्रू देयर रिस्क असेसमेंट, थ्रू द डिसीजन ट्री। रिस्क असेसमेंट आप करोगे थ्रू द डिसीजन ट्री, तो डिसीजन ट्री के थ्रू ही आप अपनी सी ओ पी आर पी, अपनी सी सी पी या अपनी पी आर पी डिफाइन करोगे, क्योंकि तो कितना उसका सिवियरिटी है, कितना एक लाइकलीहुड है, सो दैट्स डिपेंड अपॉन द सिवियरिटी एंड लाइकलीहुड, तो उसके बेसिस के आप ऊपर डिफाइन करें। बट आपको हमेशा ये याद रखना है कि जो भी आपकी ओ पी आर पी है, ये आपके ऑपरेशनल प्री रिक्विजिट प्रोग्राम जो हैं, ये आपके प्रोसेस के अंदर ही आप आइडेंटिफाई करोगे। जैसे आपका प्रोसेस स्टार्ट होता है, फॉर एग्जांपल आपका कोई शुगर है, आपको कोई पाउडर है, उसको आपने डंप किया, डंप टैंक में डाला, उसके आगे मिक्सिंग हुई, मिक्सिंग के बाद उसकी हीटिंग हुई, तो आप मिक्सिंग को, हीटिंग को, देन पैकिंग हो रही है उसकी, तो उस टाइम आप प्रोसेस के अंदर जो भी इन्वॉल्व हो रही है प्रोसेस, उस प्रोसेस के अंदर ही आप हजार आइडेंटिफाई करोगे और वहीं पे अपना ओ पी आर पी इंस्टॉल्ड करोगे या ओ पी आर पी आइडेंटिफाइड करोगे। उससे पहले, उसके बाद आप उसका कोई ओ पी आर पी डिफाइन नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपका प्रोसेस का पार्ट नहीं है, वो आपका पी आर पी पार्ट आ जाएगा। कोई भी आपका रिसीविंग, स्टोरेज, क्लीनिंग, सैनिटाइजेशन और ऐसे जो भी स्टेप्स हैं वो आपके हैं पी आर पी में इन्वॉल्व होंगे, और बाकी जो भी आपके प्रोसेस के अंदर आप हजार आइडेंटिफाई करोगे वो आपके ओ पी आर पी होंगे। और जब भी आपको ओ पी आर पी आइडेंटिफाई करना है, तो आपको डिसीजन ट्री का यूज करना है, थ्रू द डिसीजन ट्री जो क्वेश्चन मैट्रिक्स है उसके थ्रू आप उसको आइडेंटिफाइड करोगे कि हाँ मेरा जो कंट्रोल मीयर मैंने इंस्टॉल किया है वो मेरे हजार्ड को एक्सेप्टेबल लेवल तक कंट्रोल कर रहा है, अगर कर रहा है तो ठीक है, देन इट्स सी सी पी, अगर नहीं कर रहा है फिर फर्दर आपका उसने कौन सा हजार्ड कंट्रोल मीयर है वो उसके एक्सेप्टेबल लेवल जो इसका हजार्ड रिड्यूस कर रहा है, देन आप उसको अपना पी आर पी या ओ पी आर पी डिफाइन करोगे। सो थैंक यू एंड आई विल लुक फॉरवर्ड टू एक्सपीरियंस द ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी विद यू, एंड रियली थैंक यू फॉर अटेंडिंग दी सेशन। इफ एनी हैविंग यू एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चंस, यू कैन रेज मी अप। Thank you, sir, for your wonderful webinar and for the information that you have shared today. I have not got any questions as of now from any of the participants, but I would again request the participants that if they have any questions in future regarding the topic which was discussed by Mr. Sunil Kumar today, they can simply put their question in the comment section of this particular video, which will be uploaded on our YouTube channel known as TNV Academy, and we will be forwarding your questions to our guest speaker, and he will be really happy answering them. So as I said that, you know, we all been has been overwhelmed by the information and knowledge that was shared by Mr. Sunil Kumar on such a vast and competitive topic, which is OPRP, because as of now in the industry, it has been seen that there is a lot of confusion when people want to understand about PRP and OPRP. So both of the sessions has been covered by Mr. Sunil Kumar. In the earlier session, he discussed about PRPs. And now we discuss about OPRP. So I hope that you know all of our participants will now be able to make a justifiable difference between the two concepts. And I would again extend the token of thanks to Mr. Sunil Kumar for taking out his valuable time from his busy schedule to perform this particular webinar with us. We will again be looking forward for your association with us for conducting us a different webinar on an exciting new topic. So thank you so much, sir, for your valuable time, and thank you all the participants for giving your valuable time as well and being an integral part of this webinar. I hope to see you all again soon. Best wishes from TNV Academy. Thank you so much for your participation. Thanks, Purv, and thanks, Sol, TNV Academy. If any participant have any question, you can drop and you can ask anytime. Thank you so much, sir. Thank you.